बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको बनाकर दिखाऊंगा होटल स्टाफ सीलिंग बेल कनेक्शन। जो सामान दरकार है, सबसे पहले मैं आपको वो दिखा देता हूँ। मैंने 3 बटन लिए और 3 बल्ब लिए हैं छोटे, और उसी के साथ एक बेल ले ली है। तो आप मज़ीद जितने भी रूम हैं आपके पास, आप उसी के हिसाब से बटन और बल्ब लगा सकते हैं। तो सबसे पहला जो बटन है वो पहले बल्ब के साथ कनेक्ट करूँगा, और बेल एक ही यूज़ होगी। जो भी बटन दबाएंगे बेल यही बजेगी, लेकिन जो है ना बल्ब वो पहले बटन के साथ पहला, दूसरे बटन के साथ दूसरे वाला, और तीसरे बटन के साथ तीसरे वाला बल्ब रोशन होगा। तो ये लगे होते हैं रूम के अंदर बटन सारे, और जो हमारे पास बल्ब होते हैं वो स्टाफ के पास लगे हुए होते हैं ऊपर। जैसे ही कोई भी रूम से बटन दबाता है बेल का, बेल एक ही होती है, वो बजती है, और उसी के साथ रूम का बल्ब रोशन हो जाता है। जिस रूम का बल्ब रोशन होता है, स्टाफ को पता चल जाता है इस रूम से बेल बजाई गई है, वो उसी रूम में चले जाते हैं। तो इसका कनेक्शन करने का तरीका आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले वो देख लें आप। सबसे पहले हमने मेन सप्लाई देनी है बटनों में। सबसे पहले हमने मेन सप्लाई दे दी बटनों को। उसके बाद जो हमारे पास बटन नंबर 1 है, उसमें से हम सप्लाई देंगे पहले बटन को, बल्ब को। इसके बाद हमने देनी है सप्लाई सीधी बेल में। बेल से मैंने एक वायर ले ली सीधी, वो तीनों बल्बों की जो आउटपुट है एक ही साथ जोड़ दूँगा, वरना मैं सारे बल्बों की जो है आउटपुट वो बेल में भी लेके जा सकता था, इसलिए तार ज़्यादा लगती है वहाँ। तो इसलिए एक तार डाल के इसी के साथ कनेक्शन कर रहा हूँ कि हमारी तार की भी बचत हो जाए और सर्किट भी मुकम्मल इजीली बन जाए। तो अब हम बटन नंबर 2 की जो आउटपुट है वो बल्ब को देंगे, और बल्ब से सीधी हो जाएगी आउटपुट उसी मेन तार में जो बेल में जा रही है। इसी तरह हम बटन नंबर 3 है, उसको बल्ब नंबर 3 के साथ कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले बटन से बल्ब को आउटपुट दे दी। अब जो बटन बल्ब की आउटपुट है वो बेल को दूंगा, ये बेल को दे दी। अब तो अब आखिरी जो है प्रोसीजर वो न्यूट्रल का होता है। न्यूट्रल हम डायरेक्ट ही देते हैं हर किसी चीज़ को। वो न्यूट्रल जो है सीधी बेल को मैंने दे दी अलग से। तो ये जो न्यूट्रल है हमने और कहीं भी नहीं देनी, बल्बों को भी नहीं देनी। बल्ब जो हमारे जो सीरीज़ में लगे हुए हैं, इसलिए इनको भी न्यूट्रल की ज़रूरत नहीं है। तो अगर हम न्यूट्रल भी बल्बों के साथ जोड़ देंगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, हमारा सर्किट मुकम्मल नहीं होगा, वो जल जाएगी वायरिंग भी, हमारा नुकसान भी हो सकता है। इसलिए न्यूट्रल को हमने अलग से डालना है सिर्फ बेल में। बेल के अलावा न्यूट्रल कहीं भी नहीं जाएगी। जो फेस है वही बल्बों में भी जाएगी, बटन में भी जाएगी, इनपुट आउटपुट सारी बटनों की ही होगी। इसलिए मैंने जो तार इस्तेमाल की वो डिफरेंट कलर की हैं कि आपको भी इजीली समझ आ जाए। ये 3 कलर जो दिखाए गए हैं नीचे, ये फेस की होते हैं, और फेस के ही मैंने किए हुए हैं। पाकिस्तान में जो है ना कलरों की कम्बिनेशन 3 फेस में वो होता है येलो, रेड और ब्लू। और लेकिन जो बाहर वाले मुल्कों में होता है उसमें ब्लैक भी फेस होता है, लेकिन हमारे यहाँ ब्लैक न्यूट्रल ही होती है। तो इसलिए न्यूट्रल का आपने खासा ख्याल रखना है कि वो अलग से ही बेल में जाए। इस सर्किट में अक्सर हम गलती कर लेते हैं, बल्बों में भी न्यूट्रल दे देते हैं, तो या तो हमारा सर्किट चलेगा नहीं, सही काम नहीं करेगा। अगर न्यूट्रल फेस मिल जाएंगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो इसलिए आपने न्यूट्रल और फेस का ख्याल रखना है। इस तरह हमारा सर्किट मुकम्मल हो चुका है। अब आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर, जैसे हम पहला बटन ऑन करेंगे हमारे पहला बल्ब रोशन होगा, उसी के साथ बेल बजेगी। जैसे बेल बजेगी स्टाफ को पता चल जाएगा कि रूम नंबर 1 में से ये बेल बजी, उन्हें कुछ चीज़ की ज़रूरत है, वो वहाँ जाएंगे। इसी तरह नंबर 2 या नंबर 3 बेल नंबर या रूम में से जो भी बजाएगा उसी का बल्ब भी रोशन होगा। सिर्फ वही बल्ब रोशन होगा जिसकी बेल ऑन होगी, बटन जिसका ऑन करेंगे। ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़। तो अपलोड करती है।